चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये इन्फॉर्मेशन बीपीएसएससी को लेकर है, ठीक है। मतलब बिहार पुलिस सबऑर्डिनेट सर्विस कमीशन, ठीक है। क्या लिखा है? बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग, ठीक है। क्या इन्फॉर्मेशन, चलिए नीचे देखते हैं। ये लिखा हुआ है, देखिए, स्टेनोग्राफी एंड टाइपिंग टेस्ट ऑफ सक्सेसफुल कैंडिडेट्स ऑफ रिटन एग्जामिनेशन ऑफ स्टेनो एएसआई अंडर एडवर्टीजमेंट नंबर वाज हेल्ड ऑन 4/8/2021, ठीक है। मैं आपको बता दूं, जिन लोगों ने स्टेनो एएसआई, ठीक है, स्टेनो एएसआई का रिटन एग्जामिनेशन क्लियर किया था, उनका एग्ज़ाम जो एक स्टेनोग्राफी एंड टाइपिंग टेस्ट था वो 4/8/2021 को हुआ था, ठीक है। तो उसका रिजल्ट डिक्लेयर हो गया, ठीक है। ये देखिए, 313 कैंडिडेट्स पास किए हैं, ठीक है। उनको मेरे तरफ से कंग्रेचुलेसन। देखिए, 313 कैंडिडेट्स पास्ड इन स्टेनोग्राफी एंड टाइपिंग टेस्ट, ठीक है, हुज रोल नंबर आर गिवन बिलो, ठीक है। ये 313 लोगों की कैंडिडेट्स की रोल नंबर है जिन्होंने रिटन एग्जामिनेशन, स्टेनोग्राफी एंड टाइपिंग टेस्ट एग्जामिनेशन सक्सेसफुली पास किया है, ठीक है। उन लोगों को मेरे तरफ से कंग्रेचुलेसन, ठीक है। और क्या इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन, और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, उन लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। कब से होगा? ये देखिए, लिखा हुआ है 1 तारीख से शुरू हो रहा है, ठीक है, सितंबर 1, ठीक है। सितंबर 1, 2, 3 तारीख को होगा। 3 दिनों में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। कहाँ पर होगा? बीपीएसएससी ऑफिस पटना में होगा, ठीक है। ऑफिस आवर्स में होगा। कैंडिडेट्स को इन्फॉर्म किया जाएगा, ठीक है, किन रोल नंबर की किन तारीख, कौन सी तारीख को उनका डीबी मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, उनको एसएमएस द्वारा सूचित किया जाएगा, ठीक है। सूचित किया जाएगा एसएमएस के द्वारा, ठीक है। इन्फॉर्म किया जाएगा एसएमएस के द्वारा कौन सी डेट पे कौन सी रोल नंबर के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, ठीक है। आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स एलोंग विथ जेरोक्स कॉपीज़ मतलब फ़ोटो कॉपीज़ लाना है, ठीक है। जो आप डॉक्यूमेंट दिए हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन, ऑनलाइन अप्लाई करने के वक्त, वो सब आपको देना है, ठीक है। प्रिपेयर होके सब कुछ लेके जाइए, ठीक है। यही इन्फॉर्मेशन देना था। और ये वाला लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर आप क्लिक करके ये वाला नोटिफिकेशन और रिजल्ट का डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। इतना ही इन्फॉर्मेशन था। वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। मैं आपके साथ मिलूँगा एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।